दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो ज़मीन दिख रही है जो अभी बना है, जूम करता हूँ। ये जो दीवार आपने देखी, नई दीवार बनी है, हमेशा दीवार कट जाती थी और पुल बह जाता था। और सही बात है, अभी भी पानी वहीं टकरा के बह रहा है। पुल चालू है, अगर ये दीवार ना बनी होती फिर पुल टूट जाता है।